हेलो दोस्तों, मैं हूं तरुण और आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास 10th की इंग्लिश का लेसन नंबर 5 जिसका नाम है द स्नीज चीक। वन ब्यूटीफुल इवनिंग, एक खूबसूरत शाम। इवन चेरव्याकोव, ए माइनर ऑफिशियल, एक नाबालिग अधिकारी इवन चेरव्याकोव was sitting in the opera house watching a famous opera। ओपेरा हाउस में बैठे हुए एक प्रसिद्ध ओपेरा देख रहे थे। As he sat there, जब वह वहाँ बैठे, he felt extremely relaxed and happy। वो बहुत ही आराम और प्रसन्नता का अनुभव करते हैं। But suddenly his face grey-ringed, लेकिन अचानक उनका चेहरा झुर्रीदार हो गया। His eyes rolled, उनकी आंखें घूम गई। And he held his breath, और उन्होंने अपनी सांस रोक ली। He took off his glasses, उन्होंने अपना चश्मा उतार दिया। Bent forward, आगे झुक गए। And हाचू, he sneezed, और उन्होंने हाचू करके चीखा। Now sneezing is not prohibited to anyone। अब किसी के लिए भी चीखना मना नहीं है। Peasants sneeze and chiefs of police sneeze, किसान चीखते हैं और पुलिस प्रमुख चीखते हैं। And even politicians sneeze, और यहाँ तक कि राजनेता भी चीखते हैं। Everyone sneezes, हर कोई चीखता है। Naturally, Chervyakov did not feel embarrassed, स्वाभाविक रूप से चेरव्याकोव को अपने किए पर शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई। At what he had done, और उसने he wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing। उन्होंने रुमाल से अपनी नाक पोंछी और विनम्रता से उसकी ओर देखा कि कहीं उसके छींकने से कोई परेशान तो नहीं हो गया। And then he felt deeply ashamed, और फिर उन्हें गहरी शर्मिंदगी महसूस हुई। He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping his bald spot and the back of his neck with his glove and muttering something। उसने देखा कि एक बूढ़ा व्यक्ति जो उसके सामने बैठा था अपने दस्ताने से अपने गंजे स्थान और अपनी गर्दन के पीछे हिस्से को दर्द से पोंछ रहा था और कुछ गुनगुना रहा था। He was Chervyakov, recognized General Breslov of the Department of Highways। वह था चेरव्याकोव मान्यता प्राप्त राजमार्ग विभाग के जनरल ब्रिजालोव। I sneezed on him, thought Chervyakov। मैंने उन पर छींक दी, चेरव्याकोव ने सोचा। He is not my chief, but still it is awkward, I must apologize। वह मेरा मुखिया नहीं है, लेकिन फिर भी यह अजीब है, मुझे जरूर माफी मांगनी चाहिए। Chervyakov cleared his throat, shifted himself forward and whispered in the general's car, I beg your pardon, your excellency sneezed on you, I accidentally। चेरव्याकोव ने अपना गला साफ किया, खुद को आगे बढ़ाया और जनरल के कान में फुसफुसाया और कहा, मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ, मैंने आप पर छींककशी की, मैंने संयोग से। नेवर माइंड, कोई बात नहीं। फॉर हेवन्स सेक, एक्सक्यूज मी, स्वर्ग के लिए क्षमा करें। आई डिडंट मीन टू, मेरा मतलब यह नहीं था। ओह सिट डाउन प्लीज, लेट मी लिसन टू व्हाट इज बीइंग सेड। ओह बैठो कृपया, मुझे सुनने दो कि वह क्या कहा जा रहा है।
Chervyakov was terribly confused. Chervyakov बहुत भ्रमित थे. He smiled idiotically and began watching the opera again. वह मूर्खता से मुस्कुराया और फिर से ओपेरा देखना शुरू कर दिया. He looked at the stage but no longer felt happy. उसने मंच पर देखा लेकिन अब उसे खुशी नहीं हुई. Anxiety was beginning to trouble him. चिंता उसे परेशान करने लगी थी. During the next interval, he approached General Brizalov and murmured, "I sneezed on your excellency. Excuse me. You see, I did not do it too." अगले अंतराल के दौरान वह जनरल ब्रिजालोव से संपर्क किया और बड़बड़ाया, "मुझे महामहिम पर छींक आई, क्षमा करें, तुम देखो मैंने नहीं किया." "Oh, enough of that. I had already forgotten about it and you keep on at the same thing," said the general impatiently, twitching his lower lip. "ओह, बस इतना ही? मैं पहले ही इसके बारे में भूल गया था और आप एक ही बात पर चलते हैं," जनरल ने अधीरता से अपने निचले होठ को हिलाते हुए कहा. "He says he has forgotten it, but there is malice on his eyes." वह कहता है कि वह इसे भूल गया है, लेकिन उसकी आंखों में द्वेष है. Thought Chervyakov, glancing at the general suspiciously. चर्व्याकोफ ने सोचा, सामान्य रूप से संदिग्ध रूप से देख रहा है. He won't even speak. वह बोलेगा भी नहीं. I must explain that I didn't mean that sneezing is a law of nature, or else he might think I was spitting. मुझे समझाना होगा कि मेरा मतलब यह नहीं था कि छींकना प्रकृति का नियम है, वरना वह सोच सकता है कि मैं थूक रहा था. If he doesn't think so now, I will later. अगर वह अभी ऐसा नहीं सोचता है तो बाद में करेगा. Oh, reaching home, Chervyakov told his wife about the incident. चेरव्याकोव ने घर पहुंचकर अपनी पत्नी को इस घटना के बारे में बताया. She was alarmed at first, but when she learned that Brizilov was not her husband's chief, she felt reassured. वह पहले तो घबराई हुई थी, लेकिन जब उसे पता चला कि ब्रिजोलोव उसके पति का मुखिया नहीं है, वह आश्वस्त महसूस कर रही थी. Still, you must go and apologize, she said. He might think you don't know how to behave in society. फिर भी आपको जाना चाहिए और माफी मांगनी चाहिए, उसने कहा. वह सोच सकता है कि आप समाज में व्यवहार करना नहीं जानते हैं. That's just it, said Chervyakov. I said apologized, but he acted so curiously. वह सिर्फ यह है, चेरव्याकोव ने कहा. मैंने माफी मांगी है, लेकिन उसने इतनी उत्सुकता से काम किया. He didn't say anything sensible, but then there was no time for conversation. उसने कुछ भी समझदार नहीं कहा, लेकिन तब बातचीत का समय नहीं था. The following day, Chervyakov shaved, wore his new uniform and went to Brizalov's office to explain things to him. अगले दिन चेरव्याकोव मुंडा अपनी नई वर्दी पहनी और चीजों को समझाने के लिए ब्रिजालोव के कार्यालय में गया. In the general's reception room, there was a large crowd of pensioners sitting at a large table. In the center of the room was the general, who had already begun his reception.
जनरल के स्वागत कक्ष में याचिकाकर्ताओं की भारी भीड़ थी। कमरे के केंद्र में एक बड़ी मेज पर बैठे जनरल थे, जिन्होंने पहले ही अपना स्वागत शुरू कर दिया था। After he had interrogated several of the petitioners, the general raised his eyes to Chervyakov. कई याचिकाकर्ताओं से पूछताछ करने के बाद जनरल ने चेरव्याकोव की ओर अपनी आंखें उठाई। Yesterday at the Opera House, if you remember, Your Excellency, the little official began. I sneezed and accidentally spattered on you. Excuse. कल ओपेरा हाउस में, अगर आपको याद है, महामहिम छोटे अधिकारी ने शुरू किया। मुझे छींक आई और गलती से आप पर छींटे पड़े। You are talking about the same thing again. What nonsense. What can I do for you? आप फिर से वही बात कर रहे हैं, क्या बकवास है। मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? चेरव्याकोव turned pale. चेरव्याकोव पीला पड़ गया। He won't speak to me. वह मुझसे बात नहीं करेगा। He said to himself. उसने खुद से कहा। That means he is angry. इसका मतलब कि वे गुस्से में हैं। I must explain the whole thing to him. मुझे उसे पूरी बात समझानी होगी। When the general had finished his interview with the last petitioner and was leaving, Chervyakov stepped up to him and murmured, Your Excellency, if I dare to trouble you, it is only I can assure you from a feeling of repentance. जब जनरल ने अंतिम याचिकाकर्ता के साथ अपना साक्षात्कार समाप्त कर लिया था और जा रहा था, तो चेरव्याकोव ने उसके पास कदम रखा और बड़बड़ाया, महामहिम, अगर मैं आपको परेशान करने की हिम्मत करता हूँ तो केवल पश्चाताप की भावना से मैं आपको आश्वस्त कर सकता हूँ। I did not sneeze on purpose. Your Excellency must know that. मुझे जानबूझकर छींक नहीं आई, महामहिम को पता होना चाहिए। The general made a fearful face and waved his hand in despair. You are simply joking, sir, he said, disappearing behind the door. जनरल ने भयभीत चेहरा बनाया और निराशा में हाथ हिलाया। आप तो बस मजाक कर रहे हैं, सर, उसने कहा, दरवाजे के पीछे गायब हो गया। He says I am joking, thought Chervyakov, but there is no joke about this at all. He is a general and he can't understand what a common man like me is going. Enough. I am not going to beg that man's pardon again. I will write him a letter, but I will not come here again. वह कहता है, मैं मजाक कर रहा हूँ, चेरव्याकोव ने सोचा, लेकिन इसमें मजाक की कोई बात नहीं है। वह एक जनरल है और उसे समझ नहीं आ रहा है कि मेरे जैसा आम आदमी क्या जा रहा है। मैं उस आदमी के लिए फिर से क्षमा नहीं मांगने जा रहा हूँ। मैं उसे एक पत्र लिखूंगा, लेकिन मैं यहाँ दोबारा नहीं आऊंगा। Chervyakov could not stop thinking about the incident as he walked homewards. He did not write that letter to the general. He thought and thought, but could not think of anything to write. घर की ओर चलते हुए चेरव्याकोव घटना के बारे में सोचना बंद नहीं कर सका। उसने वह पत्र जनरल को नहीं लिखा था। उसने सोचा और सोचा, लेकिन लिखने के लिए कुछ भी नहीं सोच सका। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. उन्होंने अगले दिन जनरल के पास वापस जाने का और व्यक्तिगत रूप से कुछ समझाने का फैसला किया। I came yesterday and troubled your excellency, he mumbled as he faced the general, but not with the idea of joking, as your excellency remarked.
मैं कल आया था और महामहिम को परेशान किया। उन्होंने जनरल का सामना करते हुए बुदबुदाया, लेकिन मजाक के विचार से नहीं, जैसा कि महामहिम ने टिप्पणी की थी। I wanted to ask for your forgiveness because when I sneezed, I did not dream of joking. मैं मैं आपसे माफी मांगना चाहता था क्योंकि जब मुझे छींक आई, मैं मजाक करने का सपना नहीं मेरा मजाक करने का सपना नहीं था। How could I dare do such a thing? To joke would be to show no respect for persons. मैं ऐसा करने की हिम्मत कैसे कर सकता था? मजाक करना व्यक्तियों के लिए कोई सम्मान नहीं दिखाना होगा। Get out! roared the general, suddenly quaking and glowing red in the face. बाहर जाओ! जनरल दहाड़ता है, अचानक कांपता है और चेहरे पर लाल हो जाता है। What? whispered Chervyakov. He was horrified to see the general so angry. क्या? चेरव्याकोव फुसफुसाए। जनरल को इतना क्रोधित देखकर वह भयभीत हो गया। Something seemed to break inside Chervyakov. He stumbled through the door and out into the street. चेरव्याकोव के अंदर कुछ टूटता हुआ लग रहा था। वह दरवाजे से ठोकर खाकर बाहर गली में आ गया। He could not see or hear a thing, and he crawled along the pavement. और वह कुछ नहीं देख या सुन सकता था और वह फुटपाथ पर रेंगता रहा। He walked home mechanically, and when he reached there, he lay down on a sofa without talking of his infirm and died. वह यंत्रवत घर चला गया और जब वह वहां पहुंचा तो वह बिना वर्दी पहने एक सोफे पर लेट गया और उसकी मृत्यु हो गई। About the lesson, पाठ के बारे में। Are you in the habit of worrying about small things? क्या आपको छोटी छोटी बातों की चिंता करने की आदत है? What is it that worries you often? ऐसा क्या है जो आपको अक्सर चिंतित करता है? Do you have worries that never go away? क्या जब आप छोटी छोटी बातों को लेकर गुस्सा करते हो, क्या आपको ऐसी चिंताएं हैं जो कभी दूर नहीं हो सकती? What do you do when you are worried too much about small things? छोटी छोटी बातों को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित हो जाते हैं जब आप क्या करते हैं? Do you worry sometimes get on your nerves? Here is an interesting story of a man who is terribly worried about something he has done. क्या आपकी चिंताएं कभी कभी आपके दिमाग में आ जाती हैं? यह एक ऐसे व्यक्ति की दिलचस्प कहानी है जो अपने किसी काम को लेकर बहुत चिंतित है, तो इसलिए चिंता नहीं करनी चाहिए, चाहे वह किसी भी चीज की हो।